We will be taking tutorial sheet 2. I hope you must have attempted some questions, or at least you have seen, you must have seen the sheet. Yes sir. So I have taken up all the questions, and I don't think ki aap logon ko difficulty honi chahiye isme. Still, I will write the equations, and we have a lot of time because less number of students are here. So please feel free to ask anything. ठीक है ना? आपको जो भी इसमें problem हो, please feel free to ask. So let us take all the questions one by one. I will share these slides with you. तो आप लोग ये इसको use कर लेना. लेकिन purpose ये है कि slides का collection सिर्फ ना होता जाए, right? You should be able to write the equations and solve them on your own. So यहाँ पर they are asking the branch currents. और जो मेथड है दैट इज मेश एनालिसिस. तो ब्रांच करंट्स आर शोन हियर. आई वन वो वाला करंट है जो 5 ओम से फ्लो हो रहा है, आई टू वो वाला है जो 6 ओम से फ्लो हो रहा है, और आई थ्री वो है जो 10 ओम से फ्लो हो रहा है. और मेशेज यहां पर दो हैं. दिस इज द मेश 1 विद द मेश करंट आई 1, एंड दिस इज मेश 2 विद मेश करंट आई 2, राइट? सो बहुत सिंपल है. यहां पर दोनों मेशेज में कोई करंट सोर्स नहीं है, सो वी कैन राइट केवीएल फॉर बोथ द मैशेस. एंड लेट अस राइट द इक्वेशंस. कशिका, आर यू देयर? यस सर. आप बताओगे मैश वन के लिए केवीएल इक्वेशन? 5i1, जस्ट वेट, या स्मॉल i1 या कैपिटल i1? कैपिटल i, स्मॉल i1. स्मॉल i1. Small I1 is the mesh current and capital I1 is the branch current. Or incidentally, यहाँ पर small I1 is equal to capital I1 है. Yeah, 5I1 plus 10I1 minus I2. Yes. Minus 15 plus 10 volts. Plus 10. Minus 15 volts equals to 0. Good. So this is the equation for mesh 1. इसमें किसी को doubt हो तो please ask. Let us write KVL for mesh 2. Current, आप बताओगे mesh 2 के लिए equation? Yes sir. बताइए. The 6i2. 6i2. Plus 4i2. Plus 4i2. Minus 10. Minus 10. Plus 10i2 minus i1. Equals 0. Equals 0. Good. This equation is also correct. So by solving these two equations, you can obtain values of small i1 and small i2. Vishal Sehgal. Yes, आप बताएंगे कि what are the relationships here between mesh currents and branch currents? Sir, capital I1 is equal to small I1, capital I2 is equal to small I2, and I3 is equal to I1 minus I2. I3 is equal to I1 minus I2. Good. तो जब हमें यहाँ पर small I1, small I2 मिल जाएगा, तो we can calculate capital I1 and capital I2, and those answers are also given. If you want to solve them, then I will wait. या फिर आप चाहते हो कि वी शुड मूव फॉरवर्ड, देन वी विल मूव. शुड वी मूव फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन? यस सर. ओके, सो हियर वी आर रिक्वायर्ड टू फाइंड दिस करंट कैपिटल आई नॉट. दिस कैपिटल आई नॉट इज अ ब्रांच करंट फ्लोइंग थ्रू दिस 6 ओम रेसिस्टेंस, एंड वी हैव टू यूज mesh analysis. So once again, if we see, we find that there is no current source in this circuit, right? एक यहाँ पर ये source है, जो कि एक dependent source है. Shivank, what kind of source this is? So dependent. Dependent है, but ये voltage source है या current source है? This is a voltage source. And what type of dependent voltage source is it? Depends on the current I naught.
Okay, so this is a current dependent voltage source. तो ये सर्किट जो एक्चुअली यहाँ पे एक स्मॉल मिस्टेक है. दिस स्मॉल आई नॉट डज नॉट अपियर एनीवेयर इन द सर्किट, राइट? ये स्मॉल आई नॉट अपियर होना चाहिए बिकॉज वी शुड नो फ्रॉम द क्वेश्चन इटसेल्फ कि जो जिस करंट पे वो ये डिपेंडेंट है वो करंट कौन सा है. तो मोस्ट प्रोबेबली दिस वॉज मेंट टू बी स्मॉल आई नॉट. ठीक है, तो लेट अस राइट इक्वेशंस. सो वी हैव थ्री मेशेस हियर, दे आर गिवन हियर, मेश वन, मेश टू एंड मेश थ्री. सो लेट अस राइट द इक्वेशंस. कोई बताना चाहेगा? यशमीत, आर यू देयर? यस सर. मेश वन, मेश वन फोर, वन सेकंड. हाँ जी, फोर आई वन माइनस आई नॉट. फोर आई वन माइनस आई नॉट, हमारे लिए वो आई थ्री है अभी. यस सर, इक्वल है बिकॉज आई नॉट इज द ब्रांच करंट, आई थ्री इज द मेश करंट. So we will write it in terms of mesh current, okay? Plus 2 I1 minus I2 minus 16 equal to 0. Good. Mesh 2 ke liye bhi batao. Mesh 2, so mesh 2 kaun si hai? Mesh 2 ye hai. Eight. Bottom right wali. 8 into I2 minus I0. 8 into I2 minus I3. Minus 10 I3. माइनस टेन, यहां पर हम इसको वी विल टेक इट एज आई नॉट. मैंने यहां पर आई नॉट क्यों लिखा, क्योंकि इसकी वैल्यू 10 आई नॉट है और हमें इन मेश करंट के टर्म्स में लिखना पड़ेगा व्हाट इज आई नॉट. ठीक है, प्लस 2 आई 2 माइनस आई 1 इक्वल टू 0. गुड, नाउ लेट अस राइट केवीएल फॉर मेश 3. सो मी, I will ask someone else. Pranav. Pranav, are you there? Yes, sir, I'm there. हाँ जी, बताइए. तो वो your voice is cracking a bit. Maitri. Sir, I'm telling. अच्छा, I'm sorry. मुझे लगा आपकी voice नहीं सुन पा रहे हैं. बताइए. सर, 6 I3 एंड सर 8 I3 minus I2. 8 into I3 minus I2. प्लस या माइनस? सर प्लस. 8 I3 minus I2 एंड सर 4 I3 minus I1. प्लस या माइनस? सर माइनस, सॉरी सॉरी, प्लस प्लस सर, प्लस. प्लस 4 I3 minus I1 is equal to 0. Good. So this is the third equation. This is the second equation. This is the first equation. And by solving these three, we can will get I1, I2, I3. Aur humse I0 pucha gaya hai. So if you look at mesh 3, then you find that I3 is equal to I0. Right? Kisi ko is question mein koi doubt ho to please ask. Okay, let us move to question 3. Bakul Gupta, are you there? Yes, sir. आपको समझ में आ रहा है बकुल? Yes, sir. Okay. तो यहां पर देखो, use mesh analysis to determine small I1, I2 and small I3. So here three meshes are already given. So this is mesh 1, this is mesh 2 and this is mesh 3. राइट बकुल, अब बताइए कैसे स्टार्ट करें इसको सॉल्व करना. बिकॉज देयर इज अ करंट सोर्स ऑफ 4 एम्पियर्स, व्हिच मींस दैट वी कैन नॉट राइट केवीएल हियर फॉर मेश 1 एंड मेश 2. ठीक है, बिकॉज देयर इज अ करंट सोर्स एंड वी डोंट नो इट्स वोल्टेज. सो हाउ डू वी स्टार्ट हियर नाउ?
sir. First, we can write the equation for mesh 3. Okay. So, let us write equation for mesh 3. Bataiye. 2i3. 4i3 minus i2. Plus या minus? Plus 4i3 minus i2. Okay. Plus 2i3 minus i1. Plus 2i3 minus i1. Equals to 0. Equals 0. Good. This is the first equation. Now what? Now, sir, we can substitute I1 minus I2 equals to 4. Good. I1 minus I2 is 4. This is the second equation. We had 3 variables and 2 equations are there. We need one more equation. Mm-hmm. क्या करना चाहिए अब हमें सुपर मैश क्या चीज है हम कोई दूसरा लूप ले लेते हैं अब राइट आई एम टेकिंग दिस डॉटेड आउटर लूप हमें कोई भी एक ऐसा लूप इसमें चूज करना है विच डज नॉट हैव अ करंट सोर्स राइट सो दिस इज वन ऑफ द सुपर मैशेस विच कैन बी यूज टू ऑब्टेन द इक्वेशन सो लेट अस राइट केवीएल फॉर दिस बोलिए बकुल स्टार्ट फ्रॉम दिस पॉइंट क्रॉस से -8 volt +2i3 +8i2 equals to 0. Good. So this is the third equation. We have 3 variables, 3 equations are there, and we can solve them to obtain the values of i1, i2, i3. Right? इसको एक बार अच्छे से देख ले किसी स्टूडेंट को कोई डाउट हो तो प्लीज पूछ ले ठीक है आगे चलें एक्सक्यूज मी सर हाँ जी सर व्हाई द 4 ओम रेजिस्टर इज नॉट इंक्लूडेड इन इक्वेशन नंबर 3 4 ओम रेजिस्टेंस इज नॉट इंक्लूडेड इन इक्वेशन नंबर 3 कोई स्टूडेंट आंसर देना चाहेंगे क्या क्योंकि सर वो है ही नहीं उस लूप में क्योंकि है नहीं वो पाथ में नहीं आ रहा हां देखो हमने जो पाथ फॉलो किया है मैं उसके ना नोट्स मार्क करता हूं ए से बी आए हम बी से सी आए हम लेट अस से दिस इज C1 फिर बी से C1 आए C1 से सी आए फिर डी आए फिर ई आए फिर एफ आए एंड देन वी केम बैक टू ए अब इस हमारे पाथ में देखो क्या-क्या चीज आई एक 8 वोल्ट का सोर्स आया ओके सर आई टुक द अदर सुपर मैश आपने फिर आपने ये वाला लिया हो यस सर दैट्स व्हाई ओके ओके ठीक है और किसी कोई डाउट इसमें सर और कौन से सुपर मैश है इसमें ये वाली जो एल शेप की है मतलब C1 से अगर आप इधर आ जाएं D1 पे आ जाएं और D1 से D चले जाएं तो राइट अनदर सुपर मैश इज यू स्टार्ट फ्रॉम ए यू गो टू बी फ्रॉम बी यू गो टू C1 देन टू D1 देन टू D देन ई एफ एंड बैक टू ए दैट इज ऑल्सो सुपर मैश राइट तो इनमें से दोनों में से कोई भी हम यूज कर लेंगे तो बट दिस आज सुबह वाली क्लास में भी हमने ये डिस्कस किया था दिस इज अ मस्ट हम ये नहीं कर सकते कि हम ये इक्वेशन ले लें इस सुपर मैश के लिए लिख लें और फिर इस सुपर मैश के लिए लिख लें एंड वी विल बी एबल टू सॉल्व वी वोंट बी एबल टू सॉल्व क्योंकि उनसे एक रिडंडेंट इक्वेशन बन जाएगी फिर एक इक्वेशन ऐसी बनेगी जो बाकी दो इक्वेशंस का सुपर इम्पोजिशन होगी वो So this is important. That is why we always start with the current source. Current source dekh lein aur relationships likh lein between mesh currents and that branch current.
Okay, so here in this circuit, we have to determine the currents I1, I2, and I3, right? So, Guniv, are you there? Yes, sir. Guniv, ये वाले जो currents हैं I1, I2 और I3, ये कौन से current हैं? Branch current है या mesh current है? Sir, branch current. Good. These are all branch currents. ठीक है. So I1 is flowing like this through this 2 ohm resistance. I2 is flowing like this through this 8 ohm resistance, and I3 is flowing through this 4 ohm resistance, right? अच्छा गुनीव ये भी बताओ ये कौन सा सोर्स है? सर वोल्टेज डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स. राइट. तो ये वाला जो एक सोर्स है ये एक वोल्टेज सोर्स है एंड इट इज डिपेंडेंट ऑन अ क्वांटिटी कॉल्ड वी नॉट हियर. और वी नॉट को जब हम इस सर्किट में देखेंगे तो वी नॉट कम्स विद अ प्लस एंड माइनस साइन व्हिच मींस दैट इट इज अ पोटेंशियल डिफरेंस. So this source is a voltage dependent voltage source, right? Okay, so let us solve it. How do we start now? So पहले mesh currents assume करने पड़ेंगे. हाँ, सबसे पहले अब हमें mesh currents यहाँ पर assume करने पड़ेंगे. ये जो small I1, small I2 और small I3 है, they are all branch currents, right? तो सबसे पहले mesh currents assume करने पड़ेंगे. उसके लिए हमें identify करने पड़ेंगे कि कितनी meshes है. तो ये एक mesh है, ये सेकेंड मैश है, ये थर्ड मैश है और ये फोर्थ मैश है, राइट? मैं इन मैश करंट्स को मैं एज्यूम कर रहा हूं X1, X2, X3 और X4, और मैंने इनको सबको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिया है. अगर अभी के लिए हम इन ब्रांच करंट्स को भूल जाएं, बिकॉज वी कैन ऑलवेज एक्सप्रेस दीज ब्रांच करंट्स इन टर्म्स ऑफ मेश करंट्स. अगर अभी के लिए हम इन ब्रांच करंट्स को भूल जाएं, तो हाउ मेनी वेरिएबल्स डू वी हैव इन द सर्किट? फोर, फाइव, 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 फाइव वेरिएबल्स, राइट? सो हमारे पास यहाँ जो वेरिएबल्स हैं, वी हैव फाइव वेरिएबल्स, X1, X2, X3, X4, एंड V0 इज ऑल्सो एन अननोन हियर. तो इसका मतलब यह है कि वी नीड फाइव इक्वेशंस. ठीक है, तो चार इक्वेशंस हमें चार मैशेस से मिल जाएंगी. सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस राइट दोज इक्वेशंस. जतिन आप बताना चाहोगे केवीएल फॉर मैश वन? Okay, I don't know whether he's here or not. Srishti, are you there? Yes, sir. आप बताओगे mesh one के लिए equation? Yes, sir. Minus 24. Minus 24. Plus 4 x1. Plus 4 x1. Plus 2 x1 minus x2 equals to 0. गुड. मैश टू के लिए भी बताओ. वन एक्स टू, यस, माइनस थ्री वी नॉट. वी आर गोइंग क्लॉकवाइज, देर इज अ ड्रॉप इन पोटेंशियल, राइट? ओ सॉरी, प्लस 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 टू एक्स टू माइनस एक्स थ्री इक्वल्स टू जीरो. गुड. फॉर मेश थ्री सर, इन द फर्स्ट, सर फर्स्ट वाली में एक्स थ्री नहीं आएगा, एक्स टू की जगह एक्स थ्री आएगा. यस सर, एक्स थ्री, यस सर, एक्स वन माइनस एक्स थ्री, सॉरी, या दैट इज एक्स थ्री. हाँ जी सृष्टि बताओ मैश थ्री के लिए. एट एक्स फोर माइनस एक्स थ्री, वी आर इन द मैश थ्री, प्लस टू. ओह, यू कूड हैव स्टार्टेड फ्रॉम एट ओम आल्सो, दैट इज नॉट अ प्रॉब्लम, बट इफ आई एम थ्री माइनस एक्स, राइट, अगर मैं प्लस साइन के साथ ले रहा हूँ तो करंट आई हैव टू टेक एज एक्स थ्री माइनस एक्स फोर. फिर प्लस टू एक्स थ्री माइनस एक्स वन, यस,
plus 2x3 minus x2 minus 3v0 equals to 0. Yes. So now let us write remaining. Upper plus 8x4 minus x3 nahi hona chahiye. Ek minute. Karan, are you there? Yes, sir. Okay. हाँ करण अगली क्वेश्चन आप बताना बट व्हाट इज योर क्वेश्चन एट के साथ एक्स फोर माइनस एक्स थ्री दैट इज व्हाट यू आर सेइंग एक्चुअली हम लोग मैश थ्री के लिए हमने लिखा था वो इक्वेशन और हमारा कन्वेंशन ये कि हम मान रहे हैं कि नेट करंट हमारी डायरेक्शन में है सो आई इफ आई एम मूविंग डाउनवर्ड्स तो मैंने एज्यूम किया कि करंट मेरे डायरेक्शन में है इस रेसिस्टेंस में दैट इज व्हाई आई हैव टेकन प्लस साइन और अगर करंट डाउनवर्ड्स होना है तो उसको हमें लिखना पड़ेगा x3 माइनस x4 राइट यस सर मुझे लगा आप फोर्थ के लिए हाँ सर ठीक है करंट टेल फॉर केवीएल इक्वेशन फॉर मेश 4 4x4 4x4 plus 8 x4 minus x3 x4 minus x3 equals to 0. Good. So here we have four equations for the four meshes. And we had five variables, so we need one more equation. I3 is equal to V0 by 4. Good. This I3 is equal to V0 by 4. Lekin abhi humne yahan par I3 use nahi kiya hai. You have to tell it in terms of x4. Yes, sir, x4. Yeah. So we can write here, either we can write x4 is equal to v0 by 4, या फिर हम ऐसा लिख सकते थे कि ये जो potential difference है v0, क्योंकि इसमें ऊपर वाला point higher potential है, नीचे वाला point lower potential है, तो current का flow higher to lower होना चाहिए, यानी यहाँ top वाले point से bottom वाले point की तरफ, और ये जो current हमने assume किया है x4, forget about i3 as of now. x4 जो हमने assume किया है वो भी ऐसे हमने किया है ना ये टॉप वाले पॉइंट से बॉटम वाले पॉइंट की तरफ सो वी कुड हैव रिटन v0 इज इक्वल टू 4 टाइम्स x4 सेम थिंग सो दिस इज हाउ वी विल राइट ऑल द फाइव इक्वेशंस एंड बाय सॉल्विंग देम वी विल गेट द वैल्यूज ऑफ x1 x2 x3 x4 एंड v0 लेकिन हमसे पूछा गया था i1 i2 i3 सो वी हैव टू हैव a relationship between these branch currents with the mesh currents, right? Harsh, are you there? Yes, sir. Harsh, आप बताओगे relationship between these branch currents and the mesh currents? I1 equals to x1 minus x3. I1 is equal to x1 minus x3, good. I2 equals to x3 minus x4. I2 is equal to x3 minus x4, good. I3 equals to x4. I3 is equal to x4. Good. So once you calculate x1, x2, x3, x4, and v0, you can use those values to find the actual branch currents which are flowing in the given branches, right? In the branches from which in which we want to calculate the currents. एक बार carefully देखें इस question को. ये difficulty level ये maximum है मतलब This is the most difficult question on mesh current method that you can expect in your exam. Because it's a number of equations, 5 hai. So if you have any doubt in this, please ask. ठीक है, आगे चलते हैं फिर. This is the last question of this tutorial. So let us see. What kind of sources are there here? Arav? Yes, sir. Can you identify the types of sources that are there in this circuit? Sir, there's a current source of 2 ampere. Ye kis tarah ka source hai? Sir, independent source, current independent. That is an independent source. Aur ye 10 volts? Yes, sir. It is also independent voltage source. Yeah, independent voltage source. Good. Aur ye? Sir, this current is a, source hai ya voltage source hai? This is a voltage source.
ये एक वोल्टेज सोर्स है, हाउ डू यू नो? वी आर फोकसिंग ऑन दिस सोर्स नाउ. हाउ डू यू नो दैट इट इज अ वोल्टेज? सर ये करंट सोर्स है, सॉरी सॉरी. हाँ ये करंट सोर्स है, सॉरी. हाउ डू यू नो ये करंट सोर्स है? क्योंकि इसके अंदर एरो बनी हुई है, विच इज शोइंग कि इसमें इस ब्रांच में कौन सा करंट फ्लो होगा. ठीक है, ये करंट सोर्स है और ये डिपेंडेंट सोर्स है, राइट? क्योंकि देयर इज नो सर्कल हियर, देयर इज अ रॉक. अब ये किस पर डिपेंडेंट है? दिस करंट इज डिपेंडेंट ऑन विच क्वांटिटी? यू हैव टू सी द स्पेसिफाइड करंट विच इज रिटन बिसाइड दिस सोर्स. जैसे यहां पर हमें मालूम I1 पे डिपेंडेंट है. हाँ, जैसे यहां पर पता था कि ये 10 वोल्ट्स है और यहां पर पता था कि ये 2 एम्पीयर्स है, तो यहां पर भी पता है हमें that is equal to I1, right? So the current generated by this source is equal to the current I1 in the circuit, and you have to search in the circuit where is I1. तो जब हम सर्च करते हैं तो हमें मालूम चलता है कि वो I1 कौन सा करंट है, ये जो 4 है, 4 ओम के थ्रू फ्लो हो रहा है वो करंट है, राइट? तो जो भी करंट यहाँ 4 ओम के थ्रू फ्लो होगा, दिस करंट सोर्स विल जनरेट दैट द करंट इक्वल टू दैट करंट, राइट? तो अब ये बताओ कि ये जो I1, I2 और I3 जो इस सर्किट में शो किए गए हैं, ये कौन से करंट है? ये ब्रांच करंट्स हैं या मैश करंट्स हैं? ब्रांच करंट. दीज आर ऑल ब्रांच करंट्स. गुड. तो अभी हमें इसमें मैश करंट एनालिसिस यूज करना है, ठीक है? सो नाउ टेल मी व्हाट आर द स्टेप्स दैट वी आर गोइंग टू फॉलो. सो फर्स्ट वी हैव टू सी हाउ मेनी मेशेस आर देयर, एंड देन वी हैव टू अज्यूम ऑल द मैश करंट्स. Good. So we will see all the meshes here. How many meshes you can see? Sir, so four. Look at the structure of this circuit without any components. तो वो इस तरह का हमें दिखाई देगा. तो ये एक mesh है, ये एक mesh है, ये एक mesh है और ये एक mesh. Right? So we have four meshes here. मैं इसी order में इनको mark कर रहा हूँ. One, this is two, this is three, and this is four. सारी meshes की direction मैंने clockwise ले ली है. और इन mesh currents को मैंने लिख दिया Y1, Y2, Y3, and Y4. Sir? हाँ जी. अपने द मिडिल वन एंड अपर वन क्यों इंक्लूड किया है सर? उसके बीच में एक करंट एलिमेंट भी तो आ रहा है. कोई आंसर देना चाहेगा इसका? हिज क्वेश्चन इज कि मैंने जो सेकंड मैश है, थर्ड मैश है, फोर्थ मैश है, उनको मैंने क्यों ले लिया है? वहां तो करंट सोर्स है ना सर. यूज नहीं करेंगे, यूज नहीं करेंगे, लेकिन एटलीस्ट अज्यूम करना पड़ेगा. हम इनको यूज नहीं करेंगे, बट मैश तो है वो, वहां पर हमें मैश करंट्स लेने पड़ेंगे. यूज नहीं करेंगे मतलब क्या यूज नहीं करेंगे? उनको हम केवीएल लिखने के लिए यूज नहीं करेंगे, राइट? ठीक है. अग्रणी, आर यू देयर? यस सर. चलो अब बताओ कि अगले स्टेप में हम क्या करेंगे. सर मेश वन के लिए केवीएल लिखेंगे और एक सुपर मेश लेंगे उसके लिए केवीएल लिखेंगे. ओके, और बाकी इक्वेशंस कहां से आएंगे फिर? सर बाकी इक्वेशंस आएंगे इससे मेश करंट्स और ब्रांच करंट्स के रिलेशन के बीच में. तो हमें लेकिन स्टार्ट कहां से करना है? वी हैव टू स्टार्ट सर मेश रिलेशनशिप बिटवीन मेश करंट्स एंड ब्रांच करंट्स, है ना? हमें करंट सोर्सेस चालू करने हैं, तो पहले वो वाली इक्वेशंस बताओ फिर. I1 इक्वल टू Y2. नहीं, I1 अभी हम I1, I2 और I3 को भूल जाएं. वी आर ओनली फोकस्ड ऑन Y1, Y2, Y3 एंड Y4. ओके सर. ओके, ठीक है ना? वो तो बाद में हम रिलेशनशिप लिखेंगे. वंस वी कैलकुलेट y1 y2 y3 y4, फिर हम i1 i2 i3 को उसके टर्म्स में एक्सप्रेस करेंगे. सर मतलब कि ब्रांच करंट और मेश करंट्स का रिलेशन बताना है ना? इन टर्म्स ऑफ द करंट सोर्सेस. अच्छा, ओके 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 सर. देन y3 minus y2 is equal to 2. y3 minus y2 is equal to 2. Is this equation correct? Yes sir. Yes sir. Yes sir. अगर आप किसी स्टूडेंट को ऐसा लग रहा है गलत है इक्वेशन? No sir. ठीक है. So good. This is first equation. Second one will be. Second one by y3 minus y4 is equal to i1.
y3 minus y4 is equal to i1. Good. अब क्योंकि i1 पिक्चर में आ गया, राइट, इट इज डिपेंडेंट ऑन सम करंट i1, तो i1 को भी हमें अब यहाँ रिलेशनशिप लिखना पड़ेगा बिटवीन द रिलेशनशिप बिटवीन दिस i1 एंड द मेश करंट्स दैट वी यूज. i1 इज इक्वल टू y2. गुड, दिस y2 इज इक्वल टू i1. नाउ अब बताओ, अब ये करंट सोर्स वाले सारे रिलेशनशिप हो गए हमारे पास, अब हमें केवीएल इक्वेशंस लिखनी है. सर i2 के लिए? i2 के लिए भी जरूरी नहीं है. देखो i1 के लिए क्यों जरूरी था, क्योंकि ये करंट सोर्स का करंट i1 के बराबर है, तो हमने y3 माइनस y4 i1 लिख दिया. बट वो i1 है कहां पर? वो यहां पर है, तो उस i1 को हमें एक्सप्रेस करना पड़ेगा हमारे मैश करंट्स में. अभी हम लोग वी आर नॉट बॉदर्ड अबाउट i2 एंड i3, क्योंकि ये कहीं और पे आ नहीं रही है इक्वेशंस. i2 i3 जब हमारे पास एक बार y1 y2 y3 y4 आ जाएगा, तब आप इजीली कैलकुलेट कर लोगे i2 को और i3. ठीक है, i1 हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट था रिलेशनशिप लिखना, क्योंकि इट इज अ पार्ट ऑफ दिस सर्किट. i2 और i3 तो डेजिग्नेटेड करंट्स हैं, i1 कोई डेजिग्नेटेड करंट नहीं है, ये तो करंट डिपेंडेंट सोर्स का करंट है, एंड इट इज इक्वल टू द करंट फ्लोइंग थ्रू 4 ओम रेजिस्टेंस, इसीलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है यहां पर इसको. राइट, सो लेट अस राइट केवीएल फॉर मेश 1. बताओ अग्रणी. माइनस टेन प्लस टू वाई वन प्लस वन इंटू आई टू कहाँ से आ गया? वाई वन इज इक्वल टू जीरो. कुछ गलत है यहाँ पर? तो इसमें दो मैश करंट दिख रहे हैं y1 और y3, तो जो रिजल्टेंट है वो y1 माइनस y3 है जब हम मैश 1 में है. इज इट क्लियर टू यू अग्रणी? यस सर. ठीक है, सो दिस इज द फोर्थ इक्वेशन. Now let us write the last one. Aditya, are you there? Yes, sir. बताओ कहाँ कैसे लिखें अभी equation? Sir, वो super mesh ले लेंगे. कौन सी वाली लें? Sir, जो 10 volt से जाके 2 ohm से 4 ohm से फिर 2 ohm पे. ये जो बाहर वाली है. और भी कोई super mesh possible है क्या इसमें? यस सर, एक सर वो वन ओम वाले रजिस्टर से जा रहा है जो. वो तो हमने ऑलरेडी, दैट इज नॉट अ सुपर मेश, दैट वाज अ मेश. नो सर, वन नो सर सर वन ओम से 4 ओम पे. आई कैन नॉट सी एनी अदर. हां या वन मोर सुपर मेश इज देयर. ठीक है, तो हमने एक ये वाले सुपर मेश आइडेंटिफाई कर लिया, उसके लिए बताओ इक्वेशन. सो -10 -10 +2y1 +2y1 +4y2 +4y2 +2y4 +2y4 = 0 = 0. So this is the fifth equation. Now we can solve all these equations to obtain the values of these currents, right? But we were asked to calculate the branch currents, right? We are calculating the mesh currents. So what are the relationships, Abhishek? Yes, sir. What are the relationships between the branch currents which are asked to calculate in the question and the mesh currents that we are using? Sir, i2 is equals to y1 minus y3. i2 is equal to y1 minus y3. Good. Or sir, i3 is equals to y4. i3 is equal to y4. Sir, बाकी i1 के लिए लिखी ली थी हमने. i1 के लिए हमने लिखी लिया था. Good. So these, with these equations, we can calculate the required branch currents. Okay. So these are the five questions which are discussed, which are to be discussed for tutorial 2.